नमस्कार मित्र हो पॉलिटिक्स चॅनलवर आपल्या सर्वांचं स्वागत आहे मित्र हो चोवीस हजार विद्यार्थ्यांचं भविष्य आज अंधारामध्ये आहे नीटची एक्झाम नीट झाली पाहिजे कारण ही जर जा नीट झाली नाही तर नुसतं ह्या विद्यार्थ्यांचं भविष्य धोक्यात आहे असं नाही तर ते मेडिकल ऑफिसर म्हणून संपूर्ण देशाचं आरोग्य धोक्यात येणार आहे आणि म्हणून ही परीक्षा अत्यंत पारदर्शक झाली पाहिजे आणि या परीक्षेचा निकाल चौदा जूनला लावण्याऐवजी तो चार जूनला का लावला गेला ज्या दिवशी लोकशाहीचा उत्सव आहे लोकशाहीचा निकाल आहे निवडणुकीचा त्या दिवशी लावला गेला मीडियाने ते कुठं घेतलं नाही फिजिक्सवाल्यासारखा अत्यंत मेहनतीने परीक्षा घेणारा तो म्हणतो आहे की हे कुठल्या चॅनलवर सुद्धा दाखवलं गेलं नाही आणि कुठल्या चॅनलवर हे दाखवलं जाऊ नये म्हणून जर हे असं केलं असेल तर परीक्षा पुन्हा झाल्या पाहिजेत जनतेने या विरोधामध्ये आवाज उठवला पाहिजे धुरव राठींनी अतिशय पारदर्शकपणे हे दिलं कारण मागच्या चार वर्षामध्ये फर्स्ट येणाऱ्या विद्यार्थ्यांची संख्या दोन एक चार अशी आहे तर आताच्या या परीक्षेमध्ये एकाच सेंटरवर सदुसष्ट विद्यार्थी पहिल्या रँकमध्ये आलेले आहेत हरियाणामधलं झांझर नावाचं सेंटर आहे या सेंटरवर असं काय झालेलं आहे आणि याची उत्तरं नीट एक्झाम कंडक्ट करणाऱ्या एजन्सीने समाधानकारक दिलेली नाही त्यांना ही त्या उत्तरं द्यावी लागतील नाही एक्झाम घ्यावी लागेल तर पाहू आपण या अनुषंगाने म्हणजे या परीक्षेमध्ये हे जे काही झालेलं आहे एक प्रश्न चुकला तर त्याला

ते सत्तर विद्यार्थी छप्पन विद्यार्थी बाकीचे विद्यार्थी तर प्रवेश घेऊ शकणार नाही मग त्याचा निकष काय लावले जाईल म्हणजे अत्यंत यामध्ये सातशे मार्क सातशे पंधरा मार्क घेणारी साडेतीनशे विद्यार्थी आहेत सहाशे ऐंशी मार्क घेणारी अकराशे विद्यार्थी आहेत मग गरिबाने का फक्त आत्महत्या करायच्या गरिबांनी परीक्षा द्यायची नाही गरीब डॉक्टर व्हायचे नाहीत हे काय चालू आहे फिजिक्सवाला सांगतो आहे की त्याच्यामध्ये एक विद्यार्थी ज्याला सातशे वीस पैकी सातशे वीस मार्क मिळाले

पहला इस बार 67 स्टूडेंट्स को ऑल इंडिया रैंक वन मिली है यानी उन्होंने 720 आउट ऑफ 720 फुल मार्क्स स्कोर किए बहुत ही अजीब इत्तेफाक है क्योंकि पिछले साल नीट 2023 में सिर्फ दो टॉपर्स थे जिन्हें ऑल इंडिया रैंक वन मिली थी नीट 2022 में सिर्फ चार टॉपर्स थे और इस बार टॉपर्स सबके सबको ऑल इंडिया रैंक वन मिली और इन सिक्सटी में से छह लोग सिर्फ एक सेंटर के थे क्या ऐसा सही में पॉसिबल हो सकता है दूसरा, इन 67 सेवन रैंक वन स्टूडेंट्स के बाद जो अगले दो स्टूडेंट्स आते हैं रैंक में उनको मिले हैं 719 और 718 मार्क्स 720 में से और ये भी एक ऐसी चीज है जो टेक्निकली पॉसिबल नहीं है क्योंकि नीट के एग्जाम में हर सही आंसर के लिए आपको मिलते हैं प्लस फोर मार्क्स और हर गलत आंसर के लिए आपको मिलते हैं माइनस वन मार्क तो अगर किसी स्टूडेंट ने सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है और एक क्वेश्चन का आंसर गलत आ जाता है तो उसका स्कोर आएगा आउट ऑफ लेकिन अगर वो एक क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करता तो मैक्सिमम सेवन हंड्रेड सिक्स मार्क्स आ सकते हैं या फिर सेवन हंड्रेड ट्वेंटी आ सकते हैं 718, 19 नहीं है ये कैसे हो गया देश की नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए का कहना है कि ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने उन स्टूडेंट्स को ग्रेस मार्क्स दी उन्हें सफिशियंट टाइम नहीं मिल पाया अपना एग्जाम पूरा करने का लेकिन सवाल ये कि एक्जैक्टली exactly कितने ग्रेस मार्क्स दोगे कितने लॉस ऑफ टाइम के लिए ट्रांसफे

ऐसे ही व्यक्ति हैं हमारे साथ अलग पांडे साहब स्वागत है आपका फिजिक्स वाला नाम की इंस्टीट्यूट चलाते हैं बहुत से लोग आपको जानते होंगे ऑनलाइन क्लासेस भी हैं फिजिकल क्लासेस भी हैं आपकी आ, मेडिकल के डॉक्टर्स आप तैयार कर रहे हैं मेरा पहला सवाल और बेसिक सवाल जब मैंने अखबार में खबर पढ़ी कि पहली रैंक पे सड़सठ बच्चे हैं क्या ये संभव है ये संभव मैं भी पहली बार देख रहा हूँ कुछ भी संभव हो जा रहा है एनडीए ने ऐसे आंसर की निकाली है सड़सठ बच्चे सात सौ बीस में से सात सौ बीस नंबर लेके आए हैं और ये सड़सठ बच्चे जो पूरा स्कोर कर लिए हैं अब ये बच्चे भी भारत के टॉप मेडिकल कॉलेज में नहीं पहुंच पाएंगे क्योंकि टॉप मेडिकल कॉलेज के अंदर भी जनरल की छियालीस सीट है तो जो एक बच्चा मेहनत से 720 नंबर लाया होगा इसमें से कुछ तो ऐसे होंगे जो सच में मेहनत से लाए होंगे इशारे लाए मुझे नहीं पता वो एनडीए बताएगा 720 पूरे नंबर लाया है अब वो और आगे क्या करे कि वो टॉप मेडिकल कॉलेज में पहुंच जाए या तो आप इसके बाद इंटरव्यू रखवा देते या आप एक एडवांस का नया पेपर ले लेते तो कुछ तो है नहीं तो वो तो फंस गया पर इससे भी ज्यादा शॉकिंग बात जो है वो जो आपने भी सुना है सब ने सुना नहीं सुना तो मैं बताता हूँ कि इन सड़सठ में से आठ बच्चे ऐसे हैं जो या तो एक सेंटर ये हरियाणा का एक सेंटर है झज्जर में या तो दो तीन सेंटर से मिला के आठ बच्चों के सात में से सात नंबर आए हैं हो सकता है सुनने वालों को लगे कौन सी बड़ी बात है आठ बच्चों के साथ आठों बच्चे के साथ साथ बैठे हुए एक एक रोल नंबर बहुत ही आस पास है यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें देखिए तो इनके देखिए इनिशियल जो एनरोलमेंट नंबर है वो बिल्कुल सेम है ये ये नंबर नंबर बिल्कुल बिल्कुल सेम, सेम, जैसे देखिए इनका स्टार्टिंग स्टार्टिंग का और यहां का और पूरा या, तो या तो आस पास, तो पास के रूम में तो एक बच्चे बैठे एक हॉल में भी हो सकते हैं अगल बगल हॉल फिर ये तीन सौ तैतीस चार सौ तीन चार सौ साठ ये भी सीरीज एकदम पास में तो ये झज्जर के दो तीन सेंटर से मिला के आठ बच्चों के सात सौ बीस में से सात सौ बीस आए अब आप कहेंगे इसमें कौन सी बड़ी बात है ठीक है आठ बच्चों के आ गए मैंने सारी मैथ्स लगाई ये होने की प्रोबेबिलिटी एक करोड़ साल में एक बार होती है एक करोड़ साल में। तो हम लोग बहुत किस्मत वाले है कि एक एक ने हमें ये है। वो साल दिखाया है जहाँ ये झज्जर हाँ। के सेंटर है लास्ट की तीन डिजिट इनका नंबर एक इनका एक इनका एक यानी यहाँ से यहाँ दस का फर्क यहाँ से यहाँ आठ का फर्क यहाँ से यहाँ बारह का तो आसपास ही रोल नंबर है इनके क्या मतलब इनको चीटिंग कराई गई इनको पेपर दिया गया या इनको आंसर्स पता थे कि कहाँ पे उनको मार्क करना है ये कैसे हुआ ये एनटीए को जवाब देना चाहिए कि ये क्या हुआ इनमें से एक बच्चे से मेरी मुलाकात हुई है क्योंकि मैं बच्चों को बहुत प्यार करता हूँ और ये बच्चों की जिंदगी का सवाल है मैं नाम नहीं बता सकता इसमें से एक बच्चे से मेरी मुलाकात मुलाकात क्यों हुई फिजिक्स वाला से पढ़ाई करते थे और उनके 720 सौ बीस नंबर आए तो वो मिलने आ गए सात मैंने उनका अपने ऐप के ऊपर टेस्ट का स्कोर चेक किया कितने आते थे तो उनके कभी छह आते थे कभी छह कभी छह तो मैंने थोड़ी सख्ती से पूछा ये यार तेरे तो कभी सात आए नहीं है हमारे यहाँ कभी छह भी नहीं आया बता कैसे आया तो डर गया बच्चा और हमको देख के डर ही जाता है तो वो बोला कि सर मतलब अचानक से देखा अलग सर सीधा ये पूछ रहे हैं। सर, मेरे तो छे सौ साठ छह सौ सत्तर आ रहे होर में कहा फिर तेरे सात सौ बीस कैसे आ गए भाई हाँ। तो भाई जब ओ, ओ, ओ एमआर एन टी जारी करता है पेपर के बाद करता है या आपका OMR, इसके देख लो इसके हिसाब से आपके नंबर इतने बन रहे हैं, मिला लो, ताकि से हो आ रहे हैं उस बच्चे के। ठीक हो सकता है मैंने, सा, सा का 720? मैंने उस बच्चे से पूछा कि क्या भाई क्या था क्या चीटिंग है क्या कुछ सेटिंग थी क्या आसपास रोल नंबर बैठाए थे

टाइम को कवर करने के लिए हमने ग्रेस नंबर दिए हैं और ये बेस्ड है तो, तो माननीय सुप्रीम कोर्ट का, का डिसीजन को खोजना है वो भी उन्होंने खोजा इसके ऊपर नॉर्मलाइजेशन का डिसीजन है।, तो तो का का है जो कि क्लैट के ऑनलाइन एग्जाम के ऊपर था वो डिसीजन उसको उन्होंने एक ऑफलाइन एग्जाम में लगाया जहां तेईस लाख बच्चे पेपर देते क्लैट एक लाख बच्चा देता उस डिसीजन के अंदर भी सुप्रीम कोर्ट ने बोला की ग्रेस नंबर देना है रेयर सिचुएशन में ही प्रोसीजर अपनाएंगे अब ये रेयर कितनी रेयर है कि मतलब कट ऑफ पहली बार ऐसा गया है कि 715 नंबर लाने वाले 300 से ज्यादा बच्चे हैं एक ही नंबर के ऊपर और ऐसा नहीं कि ये प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि इतने बच्चे पेपर देते हैं आईआईटी का पेपर भी चौदह लाख बच्चे देते हैं वहां रैंक वन से रैंक दस के बीच में बीस नंबर का अंतर हो जाता है तो एक ही नंबर के ऊपर जब इतने सारे बच्चे आ गए तो आप किस बेसिस पे छाटोगे आपने इंटरव्यू भी नहीं किया पता है किस बेसिस पे छाट रहे हैं कि किसकी एज ज्यादा है अच्छा। तो यानि एक यंग बच्चा पेपर ही ना लॉजिक उसको, उसको वो ये देते हैं मानता हूँ पर जो यंग बच्चा है वो क्यों सफर कर रहा है बेसिकली कॉम्पिटिशन होता है रिजेक्शन का एग्जाम कि भाई जो आपको नहीं चाहिए जो लेयर नहीं चाहिए उसको हटाओ और टॉप इन्होंने क्या किया कि सिलेक्शन का एग्जाम इन्होंने बोला पेपर हम इजी बना देंगे एनसीआर के कुछ सिलेबस को कम कर देंगे पेपर को और इजी कर देते हैं पेपर इजी करने से और कहा कि इससे होगा बच्चों पे प्रेशर कम होगा नहीं भाई बच्चों पर प्रेशर तब कम होगा जब आप सीट बढ़ाओगे आज बच्चे के अगर 650 नंबर आके भी उसको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नहीं बन मिल रहा है तो उसके अंदर और ज्यादा बल्कि डिमोटिवेशन होगा कि आप कितने नंबर लेके आओ सातो बीस ला के भी उसको एम्स डेली नहीं मिल रहा है तो वो और डिमोटिवेट हो गया कि अब तो मैंने सब कर लिया इससे अच्छा मैं कर ही नहीं सकता था दिस इज द बेस्ट आई कैन डू

आणि म्हणून ग्रेस मार्क कसे दिले हेही सांगितलं पाहिजे ओबीसी सुप्रीम कोर्टाचा दोन हजार अठराचा निकाल दाखवून तो निकाल काय हेही दाखवला नाही हे, हे दाखवून आम्ही असे ग्रेस मार्क दिले असं हे बोलणं हे समाधानकारक उत्तर देणं नाही आणि म्हणून या चोवीस हजार चोवीस लाख विद्यार्थ्यांचं भविष्य नाही तर संपूर्ण देशाचं भविष्य यामध्ये अडकलेलं आहे आणि म्हणून या, या परीक्षेमध्ये जो गोंधळ झालेला आहे तो तपासला गेला पाहिजे हि एक्जाम रीजली पाजे सगले वीडियो सोकानपर्यन गलेज भारत लोक मनु लोक गोष्टी में पारदर्शकता एक संघ दिला दिलाजे सरकार प्रश्न विचार पाजे दबाव आला पाजे हा एक्जाम कंडक्टे य चैनल नवे चैनल सब्सक्राइब करा अधिक